ये 3 था। आप वैसे कोई भी डाई किसी में भी नंबर में लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप नंबर टू नंबर मैच करेंगे तो आपकी क्रिम्पिंग जो है वो ज़्यादा प्रोपोर्शनेट और ज़्यादा यूनिफॉर्म क्रिम्पिंग आएगी आपकी। जो क्रिम्पिंग की फिनिश है वो आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा देखने में। हर एक वीक बाद आपने इंटरनल इसको लुब्रिकेट करना है ग्रीस से, क्लीन कपड़े से साफ करके कॉटन से, उसके बाद आपने लुब्रिकेट करना है ताकि इसकी इजी मूवमेंट रहे और लाइफ बढ़ जाए आपके सिलेंडर। फिर आपके 8 के 8 जो है पूरी डाई के 8 पार्ट्स जो हैं वो सारे फिट हो गए। अब क्रिम्पिंग करने के लिए ये हमने ऑलरेडी सेट कर रखा है इसके ऊपर। 31 नंबर की डाई लगाई है, 32.5 का इसका क्लोज साइज है, यानी कि आफ्टर क्रिम्पिंग साइज 32.5 होना चाहिए। हमारी कैप का जो ओडी है वो बाहर से 36 है, रफली ये 36 के करीब आपका ओडी आता है। तो ये अभी हमने इसको मैनुअल पे किया हुआ है, आप इसको ऑटो पे भी चूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने मैनुअल पे चूज़ किया है तो मैनुअल पे चूज़ करके इसको ट्रिम करते हैं। सॉरी, आपका आ गया साइज। अब इसका साइज चेक कर लेंगे कि आफ्टर क्रिम्पिंग साइज क्या है। ये अप्रॉक्सीमेटली 32 आ गया। तो ये 0.5 mm 0.3 mm की फ्लक्चुएशन रहती है, वो भी अगर आप कवर करना चाहें तो आप अपनी सेटिंग से कवर कर सकते हैं।